শ্রদ্ধেয় দর্শকবৃন্দু, আপোনালোকক সকলকে মই মোৰ ইউটিউব চেনেল ব্ৰহ্মপুত্ৰ টিভিৰ পৰা স্বাগতম জনাই আজি আৰম্ভ কৰিলোঁ আৰু এটা নতুন ভিডিঅ'। বন্ধু, আপোনালোকে এই ছাগলী দেখিছে, এইটো এটা মানে ফাৰ্ম, আচলতে মানে মিনি ফাৰ্ম। এইটো ৰাজস্থান ৰাজ্যৰ চুৰু জিলাত অৱস্থিত। মনত ৰাখিব, ৰাজস্থান জিলাৰ চুৰু জিলাত অৱস্থিত। এই ফাৰ্মৰ গৰাকী যিজন আছে, এখেত আচলতে চখতো ছাগলীও পোহে, মানে ইয়াতে 15টামান ছাগলী আছে আৰু ছাগলীৰ বিজনেছো আছে, বিভিন্ন ক্ষেত্ৰত ছাপ্লাই কৰে। ইয়াৰ যি এই ফাৰ্মৰ যি গৰাকী, ইয়াত মেইনলি আপোনাৰ বিটেলৰ কাৰবাৰ বেছি কৰে। এইটো দেখিছে বিটেল, পিয়'ৰ পাঞ্জাবী বিটেল এইটো ছাগলী। এইটোৰ যিটো হিষ্ট্ৰী খুব ভাল। এইটো আপোনাৰ ওক বা আপোনাৰ যি গাখীৰ দিয়াৰ যিটো কি আছে ৰেকৰ্ড, সেইটো প্ৰায় আপোনাৰ 1.5 কিলোমান দিয়ে। আৰু পিছত চাই আছে, এইটো এটা বিটেল ছাগলী। এইটো পাতি দিয়া পঠা, সেইটো বিটেল। আৰু এইটো হ'ল আজমেৰী আৰু চিৰহীৰ ক্ৰছ, মানে এইটো দেখিছে চিৰহীৰ কালাৰ যিটো আছে, আচলতে আজমেৰী আৰু চিৰহীৰ ক্ৰছ। বন্ধুসকল, এই চুৰু জিলা আচলতে পাঞ্জাৱৰ বৰ্ডাৰ এলেকাত পৰে। পাঞ্জাৱ আৰু ৰাজস্থান যিটো বৰ্ডাৰ আছে, সেই বৰ্ডাৰ এলেকাত পৰে। চুৰুৰ পৰা পাঞ্জাৱ বৰ্ডাৰলৈ 30-35 কিলোমিটাৰমান দূৰ পৰে ইয়াৰ ঘৰৰ পৰা। সেইকাৰণে এখেত যিটো বিটেল প্ৰজাতিৰ ছাগলী, ইয়াত মানে গুৰুত্ব বেছি দি আছে। এখেতৰ লগত পিছত কথা পাতিম। हाँ भाई, मेरे YouTube चैनल में आपका स्वागत है। हाँ, स्वागत है, बहुत बहुत। हाँ, क्या नाम है आपका? मेरा नाम बाबू खान है। बाबू खान। मैं चूरू राजस्थान पंजाब बॉर्डर से बात कर रहा हूँ। अच्छा। एक्चुअली आपका यहाँ पे देखते हैं, मैंने छोटा एक फार्म है। हाँ। और आपका क्या एक्चुअली फार्म के साथ में आपका जो गोट सप्लाई, हाँ, वो करते हैं? हाँ। मतलब स्पेशल कौन सी ब्रीड में आप काम करते हैं? बीटल में। अच्छा, यहाँ पे नस्ल पर केजी के बिक्री होते हैं क्या? दूसरा नहीं, केजी के हिसाब से नहीं होता। अच्छा, क्योंकि अपन तो अच्छी क्वालिटी रखते हैं, इसलिए वो केजी पे नहीं आती है। दूध वाली बकरी, हैवी वेट वाली बकरी, ज़्यादा दूध वाली बकरी, अच्छी क्वालिटी वाली बकरी, अच्छा, ऐसे जानवर रखते हैं हम, इसलिए तो डिफरेंट प्राइस होती है। अच्छा। अगर यहाँ पर थोड़ा ये जो बीटल नस्ल की है, ये काले वाला जो बकरी है, हाँ। ये कितना को ये अभी सेकंड टाइम बच्चा देगी। ये फ्रेश 8 दांत बकरी है। हाँ, 4 दांत। सेकंड टाइम। हाँ, सेकंड टाइम है। और उम्र लगभग कितना दिन हुई? उम्र इसकी तो अभी देखो 1.5 साल के आसपास हुई है। 1.5 साल। हाँ, से ऊपर है थोड़ा सा। हाँ, थोड़ा ऊपर है बस। ठीक है। इसका रेट कितना आएगी? इसका 20,000 रुपये रेट आएगा विद ट्रांसपोर्ट। अच्छा। और अच्छी क्वालिटी, बिल्कुल जेड ब्लैक है। हाँ, ये तो नहीं ले सकते क्योंकि ये 4 महीने का गाभिन है ना। हाँ, अभी बस ये 5-10 दिन में बच्चा देने वाली है। अच्छा, इसलिए। अच्छा, और पिछले जो देखा है वो उसका पूरा पंच फेस है, वाइट आंख है। हाँ। सुपर क्वालिटी। मतलब ये प्योर पंजाबी बीटल। प्योर पंजाबी बीटल है। हाँ। और वो जो है पिछले वाला, हाँ, वो अभी फ्रेश 6 दांत है। हाँ, वो 4 लीटर दूध की बकरी है। 4 लीटर दूध देती है? 4 लीटर दूध देती है दोनों टाइम का। पिछली बार भी दिया, इंशाल्लाह इस बार भी देगी। अच्छा, पिछली बार भी 2 बच्चे दिए थे फर्स्ट टाइम, और इस बार भी 2 बच्चे। अच्छा, वो उसमें देखा है सिरोही और सिरोही जो अजमेरी क्रॉस है, वही क्या? हाँ। वो कितना दूध देते हैं? ये 3 लीटर दूध देती है। ये भी 3 लीटर दूध देती है? ये भी 3 लीटर। ये भी दूसरी बार बच्चे दे रही है, फ्रेश अभी 6 दांत है। अच्छा। ठीक है, बहुत अच्छा है। ये वाला किसके नाम, कौन सा नस्ल है? ये हमारा लोकल ब्रीड है, उससे बीटल को क्रॉस करवाया तो बस ये आया है। अच्छा। और अभी इनको पतीरा से क्रॉस कराया है। अच्छा। तो इंशाल्लाह अच्छी नस्ल आएगी। ये मतलब क्रॉस के ऊपर क्रॉस कराया है? क्रॉस के ऊपर क्रॉस कराया जा रहा है। अच्छा, एक कोई ये इसको लेगी तो कितना होगा? इसको अगर लेंगे तो 18,000 रुपये में विद ट्रांसपोर्ट भेज देंगे अपन, क्योंकि ये दूध वाली है ना, अच्छी क्वालिटी। छोटी वाला क्या? हाँ। छोटी वाला तो देखो 10 से 12,000 रुपये की रेंज का माल है। अच्छा, ठीक है। देखो ये बकरी हमारी लोकल, हाँ, गुजरी मिक्स है। अच्छा। ये 4 लीटर दूध की बकरी है, छोटी सी बकरी है। हाँ। लेकिन 4 लीटर दूध देती है। ये 4 लीटर दूध देती है। अच्छा। ठीक है भाई, बहुत अच्छा, धन्यवाद आपको।